सो गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और मैं हूँ प्रोकिंग गेमिंग, मतलब मेरे चैनल का नाम है प्रोकिंग गेमिंग। मैं हूँ आपका प्यारा शुभम। सो गाइस, आज हम खेलने जा रहे हैं रोप वेस्ट टाउन। तो गाइस, मैं ये वर्जन 5.6.1 खेल रहा हूँ। आपको ये वर्जन प्ले स्टोर में मिल जाएगा। गाइस, आज हम चलते हैं टिप्सन दादा के पास, कोई काम दे दे शायद। तो गाइस, मैं आपको इस वाले वर्जन में कुछ ट्रिक्स पहले बता दूंगा, उसके बाद हम जाएंगे टिप्सन दादा के पास। सो गाइस, इस वाले वर्जन पे आप मतलब कि आप जितनी भी रोप की यूज़ करोगे आपका लाइफ उतना ही कम होगा। मतलब कि आपका जो स्टेमिना है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा अगर आप रोप का यूज़ करते हो तो। किक का भी यूज़ करते हो तो आपका स्टेमिना में किक कम हो जाएगा। देखिए, मैं यहाँ पर किक के बटन पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। हाय टिप्सन दादा, कैसे हो? आओ आओ रोप हीरो, मैं तो बढ़िया हूँ। बोलो किस काम से आए हो यहाँ? वो टिप्सन दादा, मुझको कोई काम चाहिए था। ठीक है, यहीं पास में ही एक काम है। वो जो बिल्डिंग दिख रहा है ऑरेंज कलर का, हाँ यहाँ ये हाँ दिख रहा है, हाँ दिख रहा है टिप्सन दादा। वहाँ पहुँच के बीच में हमको वो काम करने को मिल जाएगा। हमको पिस्तौल लेकर सबको मारना होगा। और ठीक है टिप्सन दादा, मैं जाता हूँ। और डायरेक्टली रोप गाइस हम चलते हैं, हम रोप के यूज़ करेंगे। हम यहाँ से जंप कर लेंगे। सो गाइस, ये रहा। गाइस, ये काढ़ा चुका है। गाइस, हमको इन सबको मारना है। सो गाइस, मैंने 2 बंदों को मार दिया है। इसको मैंने हेडशॉट दिया। तेरी भैंस की टांग, चल जा। तेरी भैंस की टांग। ये क्या कम थे जो इतने भी सारे आ गए? तो गाइस, इनको मारते मारते मेरा एमओ ही ख़त्म हो गया। ये वाह, इतने सबको मारो जान पे खेल कर तुमको 0 स्टार्स मिले।
ये तो कुछ अच्छा नहीं किया। सो गाइस बाय। इस मिशन को करके आपको पैसे भी मिलेंगे। तो गाइस मैं आपको अगले वाले वीडियो में मिलते हैं। तब के लिए बाय बाय, टाटा, थैंक यू, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी। मिलते हैं अगले वीडियो में।